राम राम भाई सभी को। आज तो डेयरी पे बहुत ज्यादा लेट हो गए हूं, इसलिए फटाफट सारे काम निपटाने पड़ेंगे। और भाई मैं फटाफट सारे काम में लग भी जाता हूँ। सारे काम निपटा के आखिरी में दूध निकाल के घर जा रहा हूँ। और इतनी रात को मेरे को दोबारा डेयरी पे वापस आना, आपको आगे बताऊंगा क्यों। तो घर पे दूध रख के दूध का सारा काम निपटा के मैं रात को दोबारा डेयरी पे आ जाता हूँ। और हमेशा की तरह कुत्ता फिर आग में था अंदर आने की। भाई मैं डेयरी पे इसलिए आया क्योंकि हमें भरने हैं भुस्से वाले कट्टे, क्योंकि कल भी एक भी कट्टा नहीं भर रखा था तो हमें पापा से पड़ गई थी डांट। इसलिए भाई मेरे को कट्टे भरने हैं। मैं आके भुस्सा उतारता हूँ तो भाई उसका बड़ा गर्दा उठता है, जिससे मेरे को होती है दिक्कत। और भाई इसलिए बाहर आके मैं मानता हूँ मास्क, और मास्क मान के दोबारा चला जाता हूँ भुस्से वाले कमरे में और एक एक करके कट्टा भरना शुरू कर देता हूँ। वैसे तो कट्टे बड़े सारे हैं, लेकिन मैं सोच रहा हूँ एक बार 3-4 कट्टे भर दूं, जिससे हमारा सुबह का काम हो जाए। तो भाई मैं 4 कट्टे भर के रख देता हूँ और सुबह अब तो कोई दिक्कत नहीं होने की। और अब मैं तैयारी करता हूँ घर जाने की, क्योंकि बहुत रात हो गई है। इसलिए हाथ मुंह धो गया मैं घर जा रहा हूँ। और दरवाजा खोला तो कुत्ता बाहर ही बैठा था भाई और हमारा इंतजार कर रहा था।